हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे रियलमी 9i 5G के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू एनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को एनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए सिस्टम सेटिंग्स पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप देखिए कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड्स पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप देखिए कीबोर्ड पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा भी ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो स्टेप से देखिए आप कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।